Hello friends, the topic we are going to discuss is pipe and cistern. A pipe is connected to a tank which is used to fill the tank or empty the tank. The pipe that is used to fill the tank, that is known as inlet pipe. The pipe that is used to empty the tank, that is known as the outlet pipe. Now the concept of pipe and cistern are based on the problems of time and work. Here the amount of work done is the part of tank filled or tank empty, and the time taken to do a piece of work is the time taken to fill the tank or empty the tank. So start with some basic questions. Two taps A and B can fill a tank in 10 hours and 15 hours respectively. If both the taps are open together, then the tank will be filled in how many hours? क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि कोई दो टैप है ए और बी, वो किसी टैंक को 10 घंटे और 15 घंटे में भरते हैं. हमें बताना है अगर दोनों जो टैप हैं उनको एक साथ खोला जाए तो टैंक जो है कितने घंटों में भर जाएगा. सो राइट इज ए कैन फिल ए टैंक इन 10 आवर्स एंड बी कैन फिल द सेम टैंक इन 15 आवर्स. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड द टोटल वर्क, दैट इज 30. This 30 will represent the total work. So first of all we have to find the efficiency of tap A and efficiency of tap B. That comes out to be 3 unit and 2 unit. Now what the question says, we have to find in how many hours both the tap will fill this tank. Now this, the capacity of tank is 30 unit, or you can say the total work. So divide this total work with the efficiency of A and B together, that is 5. We get the number of hours in which tank is filled by A and B together. हमने क्या किया, वही सेम प्रोसेस अप्लाई किया जो हम वर्क एंड टाइम में करते थे. हमें बोला गया है कि दो टैप हैं वो जो टैंक को भरते हैं 10 घंटे में और 15 घंटे में. हमने क्या किया, टोटल वर्क फाइंड आउट कर लिया. ये टोटल वर्क है, ये जो है हमारी कैपेसिटी को शो करेगा, किसकी, टैंक की है. टोटल कैपेसिटी है टैंक की, और ए जो है उसकी कैपेसिटी कितनी है, 3 यूनिट है, और बी है जो उसकी कैपेसिटी कितनी है, 2 यूनिट है. अब टोटल कैपेसिटी को हमने कंबाइन कैपेसिटी से ए और बी की डिवाइड कर दिया, हमें टाइम मिल गया जितने टाइम में वो टैंक को फिल करेंगे. Now the next question is, one tap can fill a cistern in 2 hours and the another can empty the cistern in 3 hours. How long will they take to fill the cistern if both taps are open? एक नल जो है सिस्टर्न को 2 घंटे में भरता है, दूसरा जो है उसी सिस्टर्न को 3 घंटे में खाली करता है. हमें बताना है कि जब हमने दोनों नल को खुला छोड़ दिया तो टैंक जो है हमारा कितने घंटों में भर जाएगा. सपोज type tap A is filling tap, that is it will fill the cistern in 2 hours, and the tap B is empty tap and it will empty the cistern in 3 hours. So first of all we have to find the total capacity. Now the total capacity of the cistern is 6 units. So we have to find the capacity of A, that comes out to be 3 unit, that is plus 3 unit, and the capacity of B is minus 2 units. So this plus 3 indicates that means tap A is doing the positive work as tap A is filling tap, and this negative 2 is showing the negative work of tap B because B is doing the negative work as it is empty tap. So the effective work in 1 hour, that is plus 3 plus minus 2, that is 1 unit. So this is the combined efficiency or combined capacity of A plus B, that is 1 unit. So the total capacity of the tank is 6 unit, and the combined efficiency of AB, that is 3, that is 1. So the tap get filled in 6 hours. I repeat, हमने क्या किया कि जो हमने मान लिया कि जो ए टैप है वो जो है हमारा सिस्टम को फिल करता है 2 घंटे में, और जो टैप बी है वो सिस्टम को फिल करता है, खाली करता है 3 घंटे में. तो हमने क्या किया, टोटल कैपेसिटी निकाली टैप की. अब ए की जो कैपेसिटी है वो प्लस 3 यूनिट है. ये प्लस 3 क्यों लगाया हमने, क्योंकि ए जो है पॉजिटिव वर्क कर रहा है, क्योंकि जो टैप ए है वो क्या कर रहा है, हमारा सिस्टम को फिल कर रहा है. और यहाँ पे जो बी की कैपेसिटी है वो माइनस 2 है. हमने माइनस 2 क्यों लिया, क्योंकि जो बी है नेगेटिव काम कर रहा है. नेगेटिव काम क्या कर रहा है, ये सिस्टम को खाली कर रहा है. तो अब हमारी टोटल कैपेसिटी किस टैंक की कितनी है, 6 यूनिट.
अब जो हमारा इफेक्टिव वर्क होगा एक घंटे में, अब ए जो है 3 यूनिट भर रहा है और बी जो है 2 यूनिट खाली कर रहा है, इसका मतलब एक घंटे में 1 यूनिट टैंक के अंदर पानी जा रहा है। तो अब हमारी टोटल कैपेसिटी है 6 यूनिट और इन दोनों की जो कंबाइन कैपेसिटी है वो है 1 यूनिट, इसका मतलब जो टैंक है हमारा 6 घंटों में भरा जाएगा। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, वन टैप कैन फिल अ टैंक इन 2 आवर्स एंड द अनदर कैन एम्प्टी द टैंक इन 3 आवर्स, हाउ लॉन्ग विल दे टेक टू फिल द टैंक इफ बोथ टैप्स आर ओपन। हमें क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि कोई एक नल है जो टैंक को 2 घंटे में भरता है और जो दूसरा नल है वो टैंक को 3 घंटे में खाली करता है। हमें बताना है अगर दोनों नलों को खुला छोड़ा जाए तो टैंक जो है कितने समय में भरेगा। सपोज टैप ए इज फिलिंग टैंक, इट कैन फिल द टैंक इन 2 आवर्स एंड द टैप बी इज एम्प्टिंग टैंक एंड इट विल एम्प्टी द टैंक इन 3 आवर्स। फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड द टोटल कैपेसिटी ऑफ टैंक। सो हाउ वी फाइंड द टोटल कैपेसिटी, टेक द एलसीएम ऑफ दीज टू, दैट कम्स आउट टू बी 6 यूनिट। दिस 6 यूनिट विल रिप्रेजेंट द टोटल कैपेसिटी ऑफ द टैंक। नाउ वी विल फाइंड द एफिशिएंसी ऑफ ए एंड बी और कैपेसिटी ऑफ ए और बी। दैट मीन्स इफ ए इज फिलिंग पाइप, दैट मीन्स द कैपेसिटी ऑफ ए इज प्लस 3 यूनिट एंड बी इज एम्प्टिंग पाइप, दैट मीन्स द कैपेसिटी ऑफ बी इज माइनस 2 यूनिट। दिस प्लस 3 साइन इंडिकेट्स ए इज डूइंग द पॉजिटिव वर्क एज ए इज फिलिंग पाइप एंड दिस नेगेटिव 2 इज शोइंग that B is doing the negative work as B is emptying the tank. That means in effective work of A and B, that is 1 unit. So what we have to find? We have to find the time taken by both the pipes to fill the tank. Now the total capacity of the tank is 6 unit. The combined efficiency of A or B or the combined capacity of A or B is 1 unit. That means the tank get filled in 6 hours. हमने क्या किया, हमें क्वेश्चन में बोला गया है कि कोई एक पाइप है जो कि टैंक को 2 घंटे में भरता है और कोई दूसरा पाइप है टैंक को 3 घंटे में खाली करता है। अब हम क्या करते थे वर्क एंड टाइम में, टोटल क्वेश्चंस को निकालते थे वर्क एंड टाइम के क्वेश्चंस में। तो यहाँ पे जो टोटल वर्क है वो पार्ट है कि टाइम टैंक को कितनी देर में भरा जाएगा और कितनी देर में खाली किया जाएगा। तो सबसे पहले हमने क्या किया, टोटल कैपेसिटी निकाल ली टैंक की, वो कितनी है 6 यूनिट। अब हमने क्या किया कि कैपेसिटी निकाल ली ए की और बी की। अब ए की जो कैपेसिटी है वो है प्लस 3 यूनिट क्योंकि ए जो है टैंक को भर रहा है, इसका मतलब ए जो है पॉजिटिव वर्क कर रहा है और जो बी है टैंक को खाली कर रहा है, इसका मतलब बी जो है नेगेटिव वर्क कर रहा है। इसलिए जो बी की जो कैपेसिटी है वो माइनस 2 है और जो ए की कैपेसिटी है प्लस 3 है। लेकिन जो इफेक्टिव वर्क किया, जो टोटल कैपेसिटी हुई ए और बी की, इफेक्टिव जो वर्क है उनका एक घंटे के अंदर, वो कितना हो गया 1 यूनिट हो गया। टोटल वर्क कितना है हमारा 6 यूनिट और करवाना किससे, ए और बी से। जब ए जो है भर रहा है और बी जो है खाली कर रहा है टैंक को, तो इफेक्टिव वर्क कितना हो गया 1 यूनिट। तो 6 घंटे में वो क्या करेंगे, टैंक को भर देंगे। Now the next question is, A and B together fill a tank with water. A pours 6 liters in 5 minutes and B pours 5 liters in 6 minutes. In how much time they will fill 122 liters of water in tank? Question में क्या कहा गया है कि A और B दो पाइप हैं। A जो है 6 लीटर पानी डालता है टैंक के अंदर 5 मिनट में और B जो है 5 लीटर पानी डालता है 6 मिनट के अंदर। हमें बताना है कितने टाइम में दोनों मिलकर टैंक के अंदर 122 लीटर पानी डाल देंगे। नाउ कम टू द सॉल्यूशन। A pours 6 लीटर इन 5 मिनट्स That means in 1 minute, A will pour 6 by 5 liters. Similarly, B pours 5 liters in 6 minutes.
That means in 1 minute B will pour 5/6 liter. Now what we do? We have to find the combined capacity of A and B. That is 6/5 + 5/6. And the total after solving it, we get the total combined capacity of A and B. That comes out to be 61/30 units. Now what the question says, in how much time they will fill 122 liters of the water in the tank. That means this is the total work done and this has to be done by A and B together. So to find time, we have to divide this total work with the combined capacity of A and B, that is 61/30. We get 60 minutes in which tank is filled by A and B, or you can say in 1 hour. I repeat, A जो है 5 मिनट में 6 लीटर पानी भरता है. इसका मतलब जो है एक जो है 1 मिनट में 6/5 लीटर पानी भरेगा टैंक के अंदर. ऐसे ही B जो है 6 मिनट में 5 लीटर पानी भरता है. इसका मतलब 1 मिनट में B जो है 5/6 लीटर पानी भरेगा. अब हमने A की और B की कंबाइंड कैपेसिटी को फाइंड आउट कर लिया. अब क्वेश्चन में बोला गया है कि वो कितने टाइम में 122 लीटर पानी भरेंगे टैंक के अंदर. अब हम वर्क डन कैसे, हम टाइम कैसे निकालते थे और नंबर ऑफ डेज निकालते थे वर्क एंड टाइम में. तो हमने क्या किया, ये 122 क्या हो गया, हमारा टोटल वर्क होगा. और ये जो A और B की जो कंबाइंड एफिशिएंसी है वो कितनी है, 61/30. इसको डिवाइड कर दिया तो हमें क्या मिल गया, 60 मिनट, और यू कैन से 1 आवर जो है लगेगा इन दोनों को टैंक को भरने में. Now the next question is, pipe A and B running together can fill a cistern in 6 minutes. If B takes 5 minutes more than A to fill the cistern, in how much time A and B will fill the cistern separately? हमें question में क्या कहा गया है कि A और B कोई दो tap है, वो किसी cistern को भरने में 6 minute लेते हैं. अगर B को है cistern को भरने में 5 minute ज़्यादा लगते हैं A के comparatively, हमें बताना है दोनों अलग अलग cistern को कितने time में भरेंगे. So we can write A plus B together can fill the cistern in 6 minutes. Now what the second statement says, if B takes 5 minutes more than A to fill the cistern, that means if A is taking X minute to fill the cistern, that means B is taking X plus 5 minutes to fill the cistern. So what we do? We find total work. That means this is the capacity of cistern. Or you can say total work. So the capacity of A, that comes out to be X plus 5 units. And the capacity of B, that comes out to be X unit. So to find time, we divide the total capacity with the total work or total capacity of cistern with the combined capacity of A and B together. That is X plus 5. Now this is the time in which A and B together can fill the cistern, and we have given A and B together can fill the cistern in 6 minutes. That means this is equation 1 and this is equation 2. So compare equation 1 with 2, we get after solving this, we get X is equal to 10 minutes. That means if A is taking X minute to fill the tank, that means A is taking 10 minutes to fill the cistern. That means B is taking 15 minutes. And we asked ourselves,
हमने क्या किया, हमें क्वेश्चन में बताया गया ए और बी किसी सिस्टम को 6 मिनट में पूरा करते हैं। अब हमने मान लिया कि ए को एक्स मिनट लगते हैं सिस्टम को फिल करने के लिए और बी को एक्स प्लस 5 निकल लगते हैं। तो हमने क्या किया कि टोटल कैपेसिटी को फाइंड आउट कर लिया और हमने कैपेसिटी फाइंड करी ए की इंडिविजुअली और बी की इंडिविजुअली, कैपेसिटी को फाइंड आउट किया और यहाँ से हमने क्या किया टाइम निकाल दिया। अब ये भी टाइम है हमारा, ये भी टाइम है, दोनों को कंपेयर कर दिया, हमें एक्स की वैल्यू मिल गई दैट इज 10 मिनट्स। अगर ए को 10 मिनट लग रहे हैं तो बी को कितने मिनट लगेंगे, 15 मिनट लगेंगे। और हमसे पूछा भी यही गया था कि ए और बी दोनों अलग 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 जो है सिस्टम को कितने टाइम में पूरा करेंगे। Now next question is two pipes A and B can fill a tank in 12 and 15 minutes respectively. If both pipes are open together, then after how much time pipe B should be closed so that the tank is filled in 8 minutes? हमें question में क्या कहा गया है कि कोई दो pipe हैं A और B, वो tank को 12 मिनट में और 15 मिनट में क्रमशः भरते हैं। अगर दोनों pipe को साथ में खुला छोड़ दिया जाए तो हमें ये बताना है तो बी को कितनी देर बाद बंद किया जाए कि जो टैंक है वो हमारा 8 मिनट में भर जाए। नाउ कम टू द सॉल्यूशन, ए कैन फिल द टैंक इन 12 मिनट्स, बी कैन फिल द टैंक इन 15 मिनट्स। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड द टोटल वर्क और यू कैन से द टोटल कैपेसिटी ऑफ टैंक दैट इज 60 यूनिट्स। So first of all we will find the capacity of A that comes out to be 5 units and the capacity of B that comes out to be 4 units. Now what the statement says, if both pipes are open together then after how much time pipe B should be closed so that the tank is filled in 8 minutes. That means A worked for 8 minutes. So multiplying the efficiency of A with the given time we find the work done by A that is 40 units. So to find remaining work, subtract the work done by A from the total work that is 60 minus 40 that is 20 units. Now this 20 units of work has to be done by B alone. Divide this remaining work with the capacity of B that is 4. We get the time after which B should be closed. हमने क्या किया, हमें पता है कि A जो है टैंक को 12 मिनट में भर सकता है, B उसी टैंक को 15 मिनट में भर सकता है। अगर दोनों नल को साथ में खुला छोड़ दिया जाए, दोनों पाइप को साथ में खुला छोड़ दिया जाए तो हमें ये बताना है कि B को कितनी देर बाद बंद किया जाए कि जो हमारा टैंक है वो 8 मिनट में भर जाए। तो अब हमने क्या किया, अब हमें तो बी को तो बंद करना है तो हमने क्या किया ए का वर्क डन निकाल लिया। अब ए की जो कैपेसिटी है वो 5 मिनट है और ए ने जो है 8 मिनट तक काम किया क्योंकि बी को तो बंद कर दिया गया बीच में, तो ए ने कितना काम किया 40 यूनिट्स ए ने काम किया। अब हमें क्या करना है, रिमेनिंग वर्क फाइंड आउट करना है। टोटल वर्क कितना है हमारा 60 यूनिट और जो रिमेनिंग वर्क है वो कितना है 40 यूनिट्स। तो ये रिमेनिंग वर्क किसने किया होगा, बी ने किया होगा। बी ने कितने टाइम में किया, 5 मिनट में किया। इसका मतलब बी को है 5 मिनट के बाद बंद कर दिया गया। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अ सिस्टम इज नॉर्मली फिल्ड इन 30 मिनट्स, हाउएवर इट टेक्स 50 मिनट्स व्हेन देयर इज अ लीक इन इट्स बॉटम। इफ द सिस्टम इज फुल, इन व्हाट टाइम शैल द लीक एम्प्टी इट। हमें क्वेश्चन में क्या बताया गया है, एक सिस्टम है जिसको भरने में जो नॉर्मल टाइम लगता है वो 30 मिनट्स लगता है। जब अगर इसके अंदर इसके बॉटम में अगर कोई लीकेज हो जाती है तो इसे भरने में 50 मिनट लगते हैं। अब हमें ये बताना है कि अगर हमारा जो सिस्टम है वो फुल है तो उसे खाली करने में कितना टाइम लगेगा। तो अब इस क्वेश्चन को हम डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक से करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल राइट नॉर्मल टाइम दैट इज 30 मिनट्स and the current time that is 50 minutes and the extra time subtracting normal time from current time we get the extra time that is 20 minutes. So we have to find in how much time leak will empty the system. So multiply normal time with current time, divided this with the extra time that is 20 minutes, we get the time in which
सिस्टर्न गेट एम्प्टी. हमने क्या किया, हमें बताया गया है कि नॉर्मल टाइम कितना लगता है और करंट टाइम कितना है 50 मिनट, और एक्स्ट्रा टाइम कितना लगा 50 माइनस 30 दैट इज 20 मिनट. अब हमें वो टाइम बताना है अगर हमारी सिस्टर्न फुल है तो लीक जो है कितनी देर में खाली कर देगा उसे. तो नॉर्मल टाइम को हमने मल्टीप्लाई कर दिया करंट टाइम से और उसको डिवाइड कर दिया हमने एक्स्ट्रा टाइम से, हमें टाइम मिल गया जिसमें जो है हमारा सिस्टम जो है खाली हो जाएगा. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज देयर आर थ्री टैप्स ए बी एंड सी इन ए टैंक. दे कैन फिल द टैंक इन 10 आवर्स 20 आवर्स एंड 25 आवर्स रिस्पेक्टिवली. एट फर्स्ट ऑफ ऑल देम फर्स्ट ऑफ ऑल थ्री ऑफ देम आर ओपन साइमल्टेनियसली. देन आफ्टर 2 आवर्स टैप सी इज क्लोज्ड एंड ए एंड बी आर कैप्ट रनिंग. आफ्टर 4th आवर टैप बी इज ऑल्सो क्लोज. द रिमेनिंग वर्क इज डन बाय टैप ए अलोन. फाइंड द परसेंटेज ऑफ वर्क डन बाय ए इट्सेल्फ. क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि कोई 3 नल हैं जो किसी टैंक को 10 घंटे 20 घंटे और 25 घंटे में भरते हैं. तीनों को एक साथ खोला गया लेकिन 2 घंटे के बाद क्या हुआ, सी को बंद कर दिया गया हा, और 4 घंटे बाद बी को बंद कर दिया गया, और जो काम जो था रिमेनिंग वर्क जो था वो ए ने अकेले पूरा किया. हमें बताना है कितना परसेंट जो है ए ने अकेले काम किया. सो फर्स्ट ऑफ ऑल राइट, ए कैन फिल द टैंक इन 10 आवर्स, बी कैन फिल द टैंक इन 20 आवर्स एंड सी कैन फिल द टैंक इन 25 आवर्स. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड द टोटल कैपेसिटी ऑफ टैंक दैट इज 100 यूनिट्स. Find the capacity of A that comes out to be 10 unit, capacity of B that comes out to be 5 unit and the capacity of C that comes out to be 4 unit. Now what the question says, after 2 hours tap C is closed. So first of all we will find the 2 hours work of C. So work done by C in 2 hours that is multiplying the efficiency of C with the time that is 2 hours, that means 8 unit of work is done by C in 2 hours and the tap B is closed after 4th hour, that means work done by B in 4 hours multiplying this 4 hours with the efficiency of B that is 5, that means in 4 hours 20 units of work is done by B. Now the work done is 28 units. This 28 units of work is done by B and C in 2 hours and 4 hours respectively. Now the remaining work is we have total work that is 100 units. Minus work done, we get the remaining work that is 72 units. This remaining work is done by A alone as the question says. जो remaining work है वो हमारा A ने अकेले किया. अब हमें ये बताना है कि A ने कितने percent काम किया. Now the work done by A is 72 out of 100 units. ये 100 units क्या है, हमारा total work है और ये जो है हमारा A ने काम किया है. To find the percentage multiplying this work done by 100, we get 72% work is done by A. Now the next question is, 10 buckets of water fill a tank when the capacity of each bucket is 12.5 liters. How many buckets will be needed to fill the same tank if the capacity of each bucket is 5 liters? Question mein kya kaha gaya hai ki jo 10 balti hain किसी टैंक को भरती हैं जब जो है टैंक की कैपेसिटी कितनी है 12.5 लीटर है, और कितनी जो है बाल्टी की हमें ज़रूरत है उसी टैंक को भरने के लिए अगर जो कैपेसिटी है एक बाल्टी की वो है 5 लीटर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड द टोटल कैपेसिटी ऑफ टैंक दैट इज इक्वल टू 12.5 लीटर्स इंटू 10 बकेट्स. That comes out to be 125 units. This is the total capacity of tank. Now the capacity of each bucket
is 5 liters. We have to find the number of bucket that is needed to fill the same tank. Now the capacity of tank is 125. The capacity of each bucket is 5 liters. Divide this total work with the capacity of one bucket. We get the number of buckets that is needed to fill the tank. That is equal to 25. हमने क्या किया, हमने सबसे पहले जो है टैंक की कैपेसिटी फाइंड आउट कर ली. कैसे टैंक की कैपेसिटी को फाइंड आउट किया, जो 10 बकेट्स हैं और जो टैंक की कैपेसिटी है हर एक जो कितनी है 12.5 लीटर्स. तो हमने यहाँ से टोटल कैपेसिटी निकाल ली, कितनी आ गई 125 यूनिट. अब जो है उसी टैंक को भरना है, लेकिन अब जो कैपेसिटी है एक बकेट की वो 5 लीटर्स है. तो इस टोटल वर्क को एक बकेट की कैपेसिटी से डिवाइड कर दिया, हमें नंबर ऑफ बकेट्स मिल गई जो कि इस टैंक को फिल करेंगी, जिसमें जो है हर एक बकेट की जो कैपेसिटी है वो है 5 लीटर्स.